ये देखिए जंगल में आने का फ़ायदा, यहाँ पर मछलियाँ आपके हाथों को साफ़ कर देती है। ये देखिए, इस प्रोसेस को करने के लिए लोग पता नहीं कितने पैसे खर्च कर देते हैं, लेकिन जंगल में ये फ्री में हो रहा है। 1500 रुपया लगता है उसका। अच्छा। गोवा में बहुत देखा है मैंने। और इनका जो स्पर्श है वो बहुत ही दिलकश है, मज़ा आ जाता है। बहुत सारी छोटी छोटी मछलियाँ हैं। क्या हुआ? ओ बहुत ये हो रहा है, मतलब गुदगुदी हो रहा है। वाइब्रेट वाइब्रेट कैसा होता है वैसा हो रहा है, भारी आता है। सही है।